हाय गाइस, बैक विथ अनदर वीडियो। और आज सडनली हम लोगों को पता चला कि आज पटना में पहली बार एयर शो होने वाला है। और एयर शो 23 तारीख को होने वाला है और 22 तारीख को आज उसका ट्रायल चलने वाला है। तो हम लोग भी सारे रास्ते बंद कर दिए गए थे और ऊपर जो पुल है ना, उस पर से कोई भी गाड़ी नहीं जाने वाला था, सारा बैन था। और हम लोग सारे लोग यहाँ पर बैठ करके वेट कर रहे थे कब एयर शो होने वाला है और कब प्लेन आने वाली है। और आगे देखिए जो हुआ अपने आंखों से। कितना मस्त लग रहा है। ये तिरंगा में आता ना, डाला नहीं है अभी। कलर वगैरह नहीं डाला, नहीं अभी नहीं डाला, कल डालेगा।